इस घर में रहती थी मीना, एक घमंडी बिल्ली जिसे अपनी ताकत पर बड़ा घमंड था। और उसी घर में रहता था चिंटू, छोटा लेकिन बहुत समझदार चूहा। मैं चिंटू हूँ। मीना ने सोचा आज तो चिंटू बच नहीं पाएगा। लेकिन चिंटू ने आईने में देख ली उसकी चाल और पल भर में खुद को बचा लिया। उस दिन मीना को समझ आया, ताकत से ज्यादा जरूरी है दिमाग। देखा, दिमाग से सब हो जाता है।